हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आपको बताता हूँ टाइमिंग चेन की प्रॉब्लम के बारे में, जो कि मेरी बाइक में भी आई थी। तो आपको पूरा इस वीडियो में बताता हूँ। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको पूरा बताता हूँ क्या क्या दिक्कत हो रही थी। हाँ तो गाइज़, ये अपनी बाइक है। तो गाइज़, रिसेंटली हुआ ये था कि इसमें से टाइमिंग चेन की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, और पिछली वीडियोस में मैंने आपको बताया भी था कि मुझे इसकी टाइमिंग चेन चेंज करवाना पड़ेगी। बट गाइस, मैं आपको बता दूं कि इसकी टाइमिंग चेन चेंज कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इनका जो आवाज़ आ रही थी वो टाइमिंग टेंशनर की वजह से बंद हो गई। एक्चुअली गाइस, जो पुराने टाइमिंग चेन का जो टेंशनर था वो एक्चुअली ख़राब हो गया था। ख़राब ऐसा हुआ था कि वो बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा था। वर्क का मतलब देखो, मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ पे रहता है टेंशनर। तो आप देख रहे हो, ये जो दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा है ना, ये टाइमिंग टेंशनर है। और ये अभी नया लगा है अपन ने, और ये मैंने सर्विस सेंटर से लाया था खरीद के, बजाज के, और इसका पार्ट नंबर से लाया था मैंने। गाइस, हुआ ये था कि जो ओल्ड वाला जो टाइमिंग टेंशनर था वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया था। मतलब ख़राब क्या, ये टाइमिंग चेन को लॉक करके रखता है, मतलब टाइट करके रखता है। और इसका जो टेंशनर का जो उसमें एक रॉड जैसी होती है, वो रॉड में क्या हुआ था, वो रॉड ऑटोमेटिक पीछे आ रही थी। मतलब वो पीछे नहीं आना चाहिए। जब आप कभी टाइमिंग टेंशनर खोलोगे तो आपको पता चलेगा। अभी इधर से दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ से तो नहीं दिख रहा है, कोई इसी साइड से दिखाता हूँ मैं। तो भाई, होता ये कि जो टाइमिंग टेंशनर होते हैं, इसमें यहाँ पे ये देख रहे हो, ये बीच में जो एक नट है ना, वहाँ पे उसको मतलब लॉक होता है, जहाँ उसके अंदर टेंशनर के अंदर एक्चुअली क्या होता है, स्प्रिंग होती है, और उसके अंदर एक रॉड टाइप की होती है जो लॉक करके रखता है टाइमिंग चेन को। मतलब लॉक मतलब टाइट करके रखता है। तो टाइमिंग चेन के वहाँ दो टाइमिंग पैड लगे होते हैं, मतलब एक टाइमिंग चेन के आगे लगा होता है और एक टाइमिंग चेन के पीछे लगा रहता है। तो वो क्या करता है, जो टेंशनर देता है वो टेंशन देता है टाइमिंग चेन को, मतलब उसको लॉक करके रखता है। जिससे क्या होता है, गाड़ी में जब अपनी गाड़ी ऑन होती है तो उसमें से साउंड नहीं आता है, ठीक है। मतलब चेन का साउंड नहीं आता, टाइमिंग चेन का, वो उसको लॉक करके रखता है। तो वो टाइमिंग टेंशनर ख़राब हो गया था, इस वजह से अपनी गाड़ी में टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही थी, और अब बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है। गाड़ी एकदम साइलेंट है, ठीक है। बाकी जो गर्म होने के बाद, जो हीट होने के बाद जो आवाज़ आती है वो तो कंपलसरी आती है गाड़ी में। तो अभी मैं आपको चालू करके सुनाता हूँ इंजन साउंड। तो आप अब देख लो, साउंड बिल्कुल मतलब बिल्कुल साइलेंट है गाड़ी। बाकी जो कुछ साउंड है वो क्लच की वजह से आ रहा है, देख सकते हो। अभी मैं इसका क्लच दबाऊंगा, थोड़ा साउंड कम हो जाएगा। अभी देखो, थोड़ा सा साउंड फर्क आया था। तो ये क्लच का साउंड है। बाकी जो टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही थी, जो कि मैंने आपको बहुत सी पहले की वीडियो में बताया था कि मुझे उसको चेंज करना पड़ेगा, बट अब वो चेंज नहीं करना पड़ेगा। अपना मतलब हेड खुलने से बच गया है। मतलब हेड खोलने से कह रहा हूँ, मतलब उससे दिक्कत तो नहीं है, बट क्या हुआ कि टेंशनर से सही हो जाता है तो अच्छा रहता है। ज़्यादा कुछ मतलब फिर क्या होता है, बहुत पूरा इंजन वापस से मुझे रिमूव करना पड़ता है। रिमूव मतलब इंजन को बाहर निकालना पड़ता बाइक से, और फिर उसके बाद सही करना पड़ता। मतलब पूरा है वापस से कैम शाफ्ट निकलती, फिर टाइमिंग मिलाना पड़ती, फिर टाइमिंग चेंज निकालो, फिर उसके साथ में पैड भी चेंज करना पड़ता। लेकिन वो काम सही हो गया, ठीक है गाइस। तो गाइस, मैंने अभी आपको बताया टाइमिंग चेंज के बारे में। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो आप। और बाकी इंस्टा पे भी फॉलो कर लीजिएगा, वहाँ पे आप अपन डायरेक्ट बात कर सकते हैं मैसेज में, ठीक है गाइस।